हाँ, अरे हिकअप आ रहे हैं, हिकअप आ रहे हैं बेटा। ओह, तुमको हिकअप आ कौन रहे याद हैं। कर रहा है? पता नहीं, कभी कभी मुझे लगता है कि इसकी मूंछ थी ऐसे, दाढ़ी थी, देख रहे यहाँ यहाँ शायद ना, यहाँ ब्लैक है हल्का सा। हाँ, ठुड्डी तो देखो इसका, हैं ठुड्डी, ठुड्डी मार के गड्ढा कर देगा देह में। इतना इतना आटेदार है। हाँ, वीडियो बन रहा है बिट्टू का। मम्मा तभी तो मैं इतना शांत हूँ। इसको मेरे को लग रहा है अभी निकलने वाला है नाक मुंह से।